हेलो अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। आफरीन की रसोई ज़ायका हैदराबाद में आपका वेलकम है। आज मैं आपके साथ जो रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, हैदराबाद के शादियों में बनने वाली रेसिपी है। जो प्लाटर में जो सर्व किया जाता है वो वाली रेसिपी आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो मैंने यहाँ पर हाफ़ केजी चिकन ले लिया है। उसे ऐसे लंबे से कट कर रख लिया है मैंने। देख सकते हैं आप। बोनलेस 10 पीस लीजिए आप, उसमें ऐसे पीसेस कर दीजिए। चिकन स्टिक कबाब बनाने के लिए हमें जो स्पाइसेस की ज़रूरत है हम वो देख लेंगे। तो हमें जो स्पाइसेस चाहिए हम वो देख लेंगे। 1 टीस्पून रेड चिली पाउडर, 1 टीस्पून सॉल्ट, 1 टीस्पून चाट मसाला पाउडर, 2 टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, 2 टीस्पून कॉर्नफ्लोर का पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, तंदूरी चिकन मसाला लेंगे, 1 टीस्पून ऑयस्टर सॉस लेंगे, 1 टीस्पून गार्लिक चिल्ली सॉस लेंगे, 1 टीस्पून ग्रीन चिल्ली सॉस लेंगे, 1 टीस्पून चिल्ली विनेगर लेंगे, 1 टीस्पून सोया सॉस लेंगे, 1 टीस्पून 1 टीस्पून गरम मसाला पाउडर। अब हम वाइट सेवी लेंगे। हमारे कबाब को स्टिक्स को कोटिंग करने के लिए हम लेकर रख लेंगे ये। अब हम इसे अच्छे से क्रश कर लेंगे। हमारी सेवियों को बारीक कर लेना है। इसे हाथों की हेल्प से इसे अच्छे से क्रश कर लीजिएगा। इसे जितना अच्छा बारीक करेंगे उतनी अच्छी हमारे स्टिक्स को कोटिंग होगी ये। तो फ्रेंड्स देखिए, मैंने यहाँ पर सेवी को ऐसे क्रश कर लिया है। कितनी बारीक लग गई है, हो गई है ये बारीक। इसी तरह से बारीक कर रख लीजिएगा। मैं यहाँ पर वुडन स्टिक्स लूँगी कबाबों के लिए। और आप यूज़ करने से पहले इसे हाफ एन आवर पानी में सोक कर रख लीजिए, क्योंकि हम जब तेल में फ्राई करते हैं तो ये हमारी स्टिक जल जाएगी। हम पानी में से सोक कर रखेंगे तो स्टिक्स को हमारे ये फ्राई होते वक्त नहीं जलेगी। तो अब हमारे स्पाइसेस डालना शुरू करेंगे हम। रेड चिल्ली डाल लिया है मैंने, चाट मसाला पाउडर, हल्दी पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट, गरम मसाला पाउडर, जिंजर गार्लिक पेस्ट, अदरक लहसुन का पेस्ट, कॉर्नफ्लोर। अब हम रेड गार्लिक चिल्ली सॉस डालेंगे। जो मैंने आपको सारे सॉसेस बताए थे ना, वो वाले डालूंगी मैं। ग्रीन चिल्ली सॉस डाल रही हूँ मैं अब 1 टीस्पून सोया सॉस, 1 टीस्पून चिल्ली विनेगर। अगर आप विनेगर नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसी में लेमन डाल लीजिए। अब हम डालेंगे हमारा ऑयस्टर सॉस। ये बहुत थिक होता है, ये रेड में भी आता है, ये मेरे पास इमली के फ्लेवर में है। अब हम सारे स्पाइसेस को अच्छे से मिक्स कर लेंगे हमारे चिकन के स्टिक्स चिकन में। देखिए अच्छे से कर लीजिए, मिक्स कर लीजिए। हर पीस को अच्छे से मसाला लग जाना चाहिए हमारे चिकन पीसेस को। अब हम इसे रैपिंग कवर से रैप कर 1.5 घंटे के लिए रख देंगे मैरिनेट होने के लिए। अब हम इसे 1.5 घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए फ्रिज में रख देंगे। 1.5 घंटा हो गया है हमारा चिकन मैरिनेट हुए हुए। अब हम इसे निकाल लेंगे और तैयारी भी करेंगे चिकन स्टिक्स बनाने की। तो फ्रेंड्स मैं अब स्टिक्स लूँगी। मैं स्टिक्स से हम इसे चिकन को ऐसे पुरा लेंगे। हमारे चिकन को अच्छे से ऐसे पुरा लीजिएगा। इसे ऐसे कर हम ऐसे रखते जाएंगे 1 बाय 1। देखिए मैंने पूरों को ऐसे स्टिक्स में लगा लिया है। अब हम इसे कोटिंग करेंगे सेवी में हमारे। अब मैं एक स्टिक लूँगी, उसे सेवी पे रखूँगी, ऊपर से सेवियाँ डालेंगे हम। सेवी डालकर इसे ऐसे फ्लैट करेंगे। इसे अच्छे से प्रेस करना है ताकि हमारी सेवी इसी पे चिपक जाए सारी।
फिर हम इसे ऐसे साइड में रख लेते जाएंगे। मैंने ऐसे ऐसे बनाकर रख लिया है। मैं ऐसे ऐसे खुला खुला कर कर रख लूँगी। थोड़ी देर फ्रीज में रखूँगी मैं, इसी में डीप फ्रीज़र में रख दूँगी थोड़ा फ्रीज़ होने के लिए, ताकि ये सेव ही अच्छे से कोटिंग हो जाए। इसीलिए मैं ऐसे जमा कर इसे अच्छे से फ्रीज में रख दूँगी। एक 15 मिनट्स के लिए रखूँगी मैं। और आप ऐसे खुले खुले रखकर इसे फ्रीज कर आप पैकिंग बैग में इसे फ्रोज भी कर सकते हैं। तो जब भी आपका मन करे आप जब निकाल कर इसे फ्राई कर खा सकते हैं। हम फ्रीज करके इसे एटलीस्ट 10 डेज के लिए भी रख सकते हैं हम। तो फ्रेंड, मैंने यहाँ पर कढ़ाई में तेल गरम होने के लिए रख लिया है। अब इसमें हम स्टिक कबाब डालेंगे। लो फ्लेम पर ही इसे फ्राई कीजिएगा। सो फ्रेंड्स, मैंने इसे फ्राई कर निकाल लिया। अब इसे डिश आउट कर दिखाऊंगी मैं। सो फ्रेंड्स, मैंने प्लेट को ऐसे डेकोरेट कर लिया है खीरे से और गाजर के पीसेस से। मैंने इसे डेकोरेट कर लिया है। अब मैं ऐसे इसी में जमाऊंगी हमारे ये चिकन के पीसेस को, स्टिक्स को। चिकन स्टिक जो शादियों में बनती है, वो वाली स्टिक्स को मैं जमा कर दिखाऊंगी आपको सर्व करके। आप भी ऐसे ही गेस्ट आएंगे, आपके पास कुछ फंक्शन हो रहा है, तो प्लीज़ आप लोग भी ऐसे बनाइए। बहुत ही अच्छा लगता है ये, बहुत ही यम्मी होता है, क्रिस्पी। बहुत हर किसी को पसंद आने वाली ये डिश है। तो आप लोग भी घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है, शादियों में बनने वाले शीख कबाब की रेसिपी पसंद आई है, तो प्लीज़ मेरे चैनल को आफरीन की रसोई जायका हैदराबाद को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी है। तो फ्रेंड्स, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने फैमिलीज़ में, फ्रेंड्स में। प्लीज़ शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। दुआओं में याद रखिएगा।